एक घने जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था मीठी। वह हर सुबह मधुर गीत गाकर जंगल को जगाती थी। सभी जानवर उससे बहुत प्यार करते थे। एक दिन जंगल में आग लग गई। मीठी ने डरने के बजाय पास के झरने से बार बार पानी लाकर आग बुझाने की कोशिश की। जानवरों ने उसे देखा और सब मिलकर आग बुझाने लगे। आखिरकार आग बुझ गई। सबने मीठी की बहादुरी की सराहना की। सीख, चाहे हम छोटे हों, पर साहस और नियत बड़ी हो तो कुछ भी असंभव नहीं।